संघर्ष कब में आपका स्वागत है। इस समय है लखनऊ में मेट्रो का सफ़र कर रहे हैं। देखिए मेट्रो का बहुत सुना है जो है कि अवसर मिला है हम लोग को घूमने के लिए। हम लोग लखनऊ में आए थे किसी काम के लिए और हम आप लोगों को सोचे कि लखनऊ की कुछ सीनें भी दिखा दें। तो ये है लखनऊ का मेट्रो और इस मेट्रो में हम लोग सफ़र कर रहे हैं। सफ़र करने बहुत सारा आनंद आ रहा है और हम हैं, हमारे विशाल भाई हैं और हमारे छोटे भाई भी हैं। हम लोग घूमने के लिए आए हुए हैं। आप लोगों को कल जो है कि लखनऊ की बहुत सारी चीज़ें दिखाएंगे। बहुत जगह जो है कि हम लोग भ्रमण करेंगे, सब सारी चीज़ें दिखाएंगे।